ललिता जी प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। ललिता जी, आपको कोई चाहने वाले याद किए हैं, कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए। ललिता जी, आप कहाँ पर हैं? आपका मान है बहुत देर से ही रिंग बज रहा है, कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए। ललिता जी, आपको कोई दिल से याद किया है, थोड़ा सी टाइम निकाल के अपना फोन को रिसीव कीजिए और ढेर सारी बातें कीजिए। आपसे कोई जरूरी बात करना चाहता है, कृपया करके फोन को रिसीव कीजिए। ललिता जी प्लीज पिक अप द कॉल।